Hello everyone, welcome back to Money Education Point. Today we will learn about sound of O. आज हम O साउंड्स के बारे में पढ़ेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम आज की इस क्लास में जानेंगे साउंड्स ऑफ ओ के बारे में कि ओ के साउंड्स वर्ड्स में अलग अलग हमको सुनाई देते हैं। अलग अलग साउंड्स होते हैं, शॉर्ट साउंड और लॉन्ग साउंड्स। आइए देखते हैं। फर्स्ट लेटर ओ म ओम, तो हमारा इस यहाँ पे ओ का साउंड्स क्या आया? ओ आया। तो ओ का साउंड्स क्या होता है? ओ म ओम। मोर, ओ का यहाँ पे साउंड्स क्या आया? ओ आया, मोर। गो, ग ओ गो। ज़ीरो, मेट्रो, म ई म ए ट र ओ, मेट्रो। बोल्ट, ब ओ ल ड, बोल्ट। ओल्ड, ओ ल ड, ओल्ड। ओनली, नो, न ओ नो। सो, ईगो, इको, ई ग ओ, इको। सोलो, रोप। स्लो, पिलो। डिट्टो, ऑटो। मेमो। साउंड्स यहाँ पे ओ के साउंड्स म ए म ओ, मेमो। नेक्स्ट, हॉट, ह ओ ट हॉट, पी ओ ट पॉट, प ओ ट पॉट। कॉट, डॉट, मॉप, रॉड, हीरो। मोटो, साउंड्स यहाँ पे ओ के साउंड्स क्या आ रहे हैं? ओ के साउंड्स आ रहे हैं। मोटो। गेस्टो, बो, बी ओ डब्ल्यू, बो। यहाँ पे ओ और डब्ल्यू जहाँ पे वर्ड्स लेटर हमें दिखाई देगा ओ और डब्ल्यू साथ में, तो वहाँ पे भी हमारा साउंड्स क्या आ जाता है? ओ का साउंड्स आता है। बो, येलो, आईब्रो। नेक्स्ट है कुक, यहाँ पे डबल ओ है तो यहाँ पे हमारा छोटे ओ का साउंड्स आता है। शॉर्ट साउंड्स, कुक, गुड, बुक, वुड, हुक, फुट, हुड। राइट, यहाँ पे कौन सा साउंड्स आया? ओ का शॉर्ट साउंड्स यानी छोटे ओ का साउंड्स। अब नेक्स्ट है फूड, एफ ओ ओ ड, फूड। राइट, साउंड्स यहाँ पे ओ का साउंड्स क्या आया? हमारे बड़े ओ का साउंड्स यानी लॉन्ग साउंड्स। फूड, पूल, ऊ, पूल, स्कूल, बूट, टू। नेक्स्ट, ग्रूम, लूट, शूट। ओके, तो यहाँ पे ओ के कौन सा लॉन्ग साउंड सुनाई दिए? ग्रूम, लूट, शूट। अब है डाउट, तो यहाँ पे ओ और यू हमें लेटर दिखाई दे रहे हैं। जहाँ पे ओ यू है तो वहाँ पे क्या हो जाएगा? आओ। डाउट, साउंड्स आएगा आओ का। ओ का साउंड्स क्या सुनाई देगा हमें? आओ। डाउट, शाउट, अबाउट, राउट। राइट, नेक्स्ट है ज्वाइन, ओ आई है तो यहाँ पे हमें क्या सुनाई देगा? आई का। ओ का साउंड हमें कैसे सुनाई देगा? आई। ज्वाइन, क्वाइन, इंजॉय, डन। अब यहाँ पे क्या है? नेक्स्ट हमारा डन। डन का साउंड क्या आ रहा? अ आ रहा है। यहाँ पे ओ का साउंड हमें अ में सुनाई दे रहा है, डन। नेक्स्ट है अपोज, यहाँ पे ओ का साउंड क्या है? अ, अपोज। अकर, अकर। सॉफ्ट, बॉक्स, बॉस, नॉट, फॉग। डॉग, लेसन, तो यहाँ पे ओ का साउंड हमें क्या आ रहा है? अ का साउंड आ रहा है। लेसन, रिबन, यूनियन। नेक्स्ट, काउ, अब यहाँ पे ओ और डब्ल्यू लेटर्स हैं तो यहाँ पे साउंड आओ का। काउ, सावर, टावर यानी आओ, टावर। लोन, होम, रूम, कोल, नोट, बोट, नोज एंड टोन। तो दीज आर साउंड्स ऑफ ओ। ओ के हमने अलग अलग साउंड्स देखे। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो
अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल।